कामर जवाब देबो सिबोदनिया टॉपिकी आरी एता स्टेला टॉपिक आरी स्टेला का कलाबी एता पाछम नि एडी आरी तुलका आरी ऐसा इकी तारी तुलका राइए इकी तुलका आरी मुखली जे तुलका आरी नो मुसो पालीची दबला मंगला पाछम नि की जे कैसारी ओरी 88 साथी रो मुसो 2000 hour working screen maybe I make it or 2000 hour working screen maybe some sound is coming hinge pin also this is a deep pin also this is a deeper pin and sound is coming extremely sound you must stop this crane and inspection proper. First you have to take a priority spirally unda ra ro ten unda rakho tukli raska साथ वाले नादा बोला फिर उंदा आइए मेरे रोचा उंदा टेक्निका उंदा रो मुसो उंदा रो स्टेला उंदा मोक्सेनी उंदा रो खमारी जेरुंदा काय रोबना मेस्ता के दादे गा छेरे रोबना मेस्ता सी मेरे तू इलेक्ट्रिक जे मुसो देनी जे तो जे तो जे मुसो ता पिरवेली उंदा देनी उंदा गामु देनी तू देनी जे आरी मुसो तू सालियर का जे मुसो तो ऐसा एक मुलेतर कलेमा उंदा गामु तू पिरवेली तू कलेमा गामु थे मेरे उंदा दाइट को यासमाकी उंदा गाते रो चीन दाउका रो मखाना आर्मी दी सही दी मखाना रो आरचावा रो साथ मुसो मेरे कोला पे रोचा मेरे रो गाछ देवा कोला पे काजी जारी मेरे करानी सोपेरी उंदा ना हो करानी सोपेरी काजी आरी तू फुराली आरी कुआरा आरी कोला पे उंदा ना होगा तू सजा फुराली आरी कुआरा मेरे जाचबी रेमनी जो भी रिगिंग पार्ट है जिससे आपका प्लानिंग है बूम उठाने का या बूम खोलने का जो भी प्लानिंग है आपका रिगिंग पार्ट को चेक करना है जो बेल्ट हो गया सेकल है बी सेकल है चैन्स है ठीक है उसको पहले इंस्पेक्शन करना है कि वो उसमें कोई टीयर तो नहीं है कोई कटा तो नहीं है कोई फटा तो नहीं है उसको पहले प्रॉपर करना है लिफ्टिंग प्लानिंग से पहले खोलने से पहले ठीक है उसके बाद जो है फिर पहले स्टेप बाय स्टेप पहले आपको जीप खोलना है जीप खोल करके उसको अलग कर देना है पहले मेरे पिरवेली मेरे मोक्सेली कलाबी उंदा मोक्सेली पातो में स्टेला सिनीमाई मेरे दादे कागज में सारे दादे मेरे खारोसी पामोई ना उसको प्रॉपर क्लीन करना है क्लीन कर करके उसको देखना है बूस का क्या कंडीशन है बैरिंग का क्या कंडीशन है अगर सही कंडीशन है तो फिर से और पिन अगर कटा हुआ है तो नया पिन नया बूस को जो है फिर से न्यू इंस्टॉल करना है उसको ठीक है अगर कटा हुआ नहीं है तो उसमें अगर साइड प्ले है अगर देखो उसमें प्ले अगर आएगा तो साइड हिलेगा चलेगा तो ऐसे हिलेगा बूम जैसे बूम पर लोड जब पड़ेगा और साइड प्ले रहेगा तो बूम हिलेगा जैसे उसको अगर 2-4 mm का डाउन करना है ठीक है तो वो हिलेगा तो जैसे 10 mm 20 mm डाउन होगा ठीक है इसीलिए ज्यादा प्ले रहेगा तो बूम ज्यादा हिलेगा इसलिए प्ले नहीं होना चाहिए उसका फिक्स होना चाहिए उसका प्रॉपर सब कुछ निकालने के बाद जो भी है पूरा क्लीन करने के बाद देखना है कि उसमें क्या क्या प्रॉब्लम है सबको सॉल्व करने के बाद उसके बाद नया जो भी बूस्ट पिन है सबको लगा करके फिर से हिंज पिन जो भी है फिर से असेंबली का काम पूरा कर करके आप क्रेन को रेडी करने के बाद जो है आपको उसको ट्राई करना है प्रॉपर ग्रीसिंग है लुब्रिकेशन है प्लेटफॉर्म है उसके बाद पूरा काम खत्म होने के बाद कोई भी प्लेटफॉर्म जो भी है प्लेटफॉर्म पर अगर ऑयल है ग्रीस है तो उसको फ्री ऑफ क्लीन उसको क्लीन करना है क्लीन अगर नहीं रहेगा तो कोई भी आदमी जाएगा पैर स्लिप करेगा और गिर जाएगा प्लेटफॉर्म से नीचे एक्सीडेंट हो जाएगा ठीक है तो उसको भी क्लीन करना है उसको देखना है ग्रीस ऑयल फ्री ऑन प्लेटफॉर्म पूरा क्लीन करना है उसके बाद पूरा चेक करने के बाद जो स्टार्ट करके चेक करना है पूरा सब कुछ प्रॉपर काम कर रहा है नॉर्मल उसके बाद ऐसे ऑपरेशन डिपार्टमेंट को हैंड ओवर करना है कि हाँ भाई ये मशीन सही है आप इसको यूज कर सकते हैं कितना आ रही है